हेलो एवरीवन, आज हम रिव्यू करने वाले हैं नेचुरल कोल्ड रिलीफ रोल ऑन फॉर बेबीज़ का। ये ऑर्गेनिक है और ये ऑयल प्रोड्यूस करता है। जैसे बेबीज़ को बदलते मौसम के साथ खांसी, जुकाम, बुखार, सिर दर्द जैसी बीमारियां हो जाती है और हम छोटे बच्चों को दवाई देना अवॉइड करते हैं, तो हम ये रोल ऑन उनकी कमर पर, छाती पर और पैरों के तलवों पर, हाथों पर रब कर देते हैं, जिससे बच्चों को तुरंत रिलीफ मिल जाता है। और अगर आपको ये रोल ऑन चाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूँगी। बाय बाय।